तो दोस्तों आज मैं लाया हूँ आपके लिए प्रो फोकस का PF55। तो इसके अंदर ऐसा क्या है जो हर क्रिएटर इसी के बारे में बात कर रहे हैं, आओ देखते हैं। तो इस माइक के अंदर आपको मिलता है एक रिसीवर एंड दो ट्रांसमीटर। तो आपको ये बड़ा कूल सा रिसीवर मिलता है माइक के साथ। इस रिसीवर के अंदर आप ये देख सकते हैं कि आपका माइक कौन सा कनेक्टेड है और आपकी वॉइस किस पेस पे आ रही है। एंड प्लस सबसे ज्यादा यूजफुल चीज जो इस माइक के अंदर है वो है इसका एक मैग्नेटिक फीचर। आपको अगर माइक लगाना है जैसे ऐसे, तो आप इसे मैग्नेट की तरह लगा सकते हैं एंड आपका माइक इनविजिबल रहेगा एंड आप अपना कंटेंट शूट कर सकते हैं। इस माइक की सबसे खासियत चीज ये है कि आपको इसके अंदर मिलती है 150 मीटर्स की रेंज। तो आपको इसके साथ मिलती है एक C टाइप टू C टाइप कनेक्टर, एक आपको मिलता है C टाइप टू लाइटनिंग केबल, साथ में आपको मिलती है एक चार्जिंग केबल USB टू C टाइप चार्जिंग केबल, फिर आपको मिलती है एक ऑक्स केबल, फिर आपको मिलती है 3.5 जैक एंड आपको लास्ट में मिलते हैं 2 विंड पंप। तो दोस्तों अगर आपको ये माइक परचेज करना है तो आप ये हमारी ऑफिशियल वेबसाइट camcard.in से परचेज कर सकते हैं 7,900 रुपीज में। और आप अगर दूसरे वेबसाइट से परचेज करते हैं तो ये आपको पड़ता है 9,500। So for best prices, do visit our website camcard.in.